नमस्कार दोस्तों, अगर आप भी यूट्यूबर हैं, चाहे आप वीडियो टेक की बनाते हो चाहे मोटिवेशन की बनाते हो, तो आपने बैकग्राउंड म्यूजिक अपने वीडियो में डालना जरूरी होता है। तो आज हम वही बताने वाले हैं बैकग्राउंड म्यूजिक कहाँ से डाउनलोड करें और कैसे डाउनलोड करें। वीडियो स्किप मत करना, वीडियो अच्छा लगा तो जाके सब्सक्राइब कर देना। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है धनराज गुप्ता, आप देख रहे हैं डीआरजी टेक में, आपका स्वागत है। एक वीडियो आपके सामने स्क्रीन पे आप वीडियो देख सकते हो। सबसे पहले हमको क्रोम में जाना है। क्रोम में जाने के बाद आपको 3 डॉट मिलेगा। 3 डॉट पे आपको लिखा है डेस्कटॉप साइट, उस पर टच करना है। टच करने के बाद आपको सर्च पे जाना है। सर्च पे आने के बाद MIXKIT मिक्स किट आएगा, तो उसको आपको प्ले कर ओपन करना है। ओपन करने के बाद जो आपको पहला वेबसाइट आएगा उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको 3 ऑप्शन दिया जाएगा, स्टॉक वीडियो, स्टॉक म्यूजिक, वीडियो टेम्पलेट। तो हम कोई स्टॉक वीडियो में जाके देख सकते हैं कि कौन कौन से वीडियो है। वो भी आपको वीडियो फ्री मिलेगा, इसके लिए कोई पेमेंट पे नहीं करना पड़ेगा, और जैसे कि इसमें कोई लॉगिन नहीं करना पड़ेगा। तो हम इसमें से कोई एक वीडियो देख सकते हैं, जैसे कि हम ड्रोन शूट हो गया, फ्रूट का हो गया, नेचर का हो गया। तो एक वीडियो आप देख सकते हैं। यहाँ पे वीडियो बहुत ही बढ़िया दिखाया जा रहा है। अगर आप ये वीडियो अपने YouTube वीडियो में डालेंगे तो इसमें कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। जैसे कि हम अभी बैक आएंगे। बैक आने के बाद यहाँ पे आपको दिया गया है स्टॉक म्यूजिक में। म्यूजिक में जाने के बाद यहाँ पे मूड दिया गया है, हैप्पी है, सैड है, बहुत सारे मूड दिया गया है। तो हम सैड में जाएंगे। सैड में जाने के बाद यहाँ पे बहुत सारे म्यूजिक आ गए हैं, तो हम सुन सकते हैं। एक पहला उतना खास नहीं है, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, बहुत सारे इसमें वीडियो दिए गए हैं। तो आप देख लीजिए आपको कौन सा पसंद आए, तो आप वो म्यूजिक डाउनलोड करके अपने वीडियो में लगा सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कर देना, और वेबसाइट का लिंक इन डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। थैंक यू सो मच।